क्या आप जानते हैं भारत अब बना रहा है ऐसा हथियार जिसे देखकर दुनिया की नींद उड़ जाएगी, जिसकी रफ्तार होगी 7,400 किलोमीटर प्रति घंटा। वीडियो देखने से पहले एक मजेदार चैलेंज है। अगर आप पाकिस्तान से हो, कमेंट में पाकिस्तान लिखो, और अगर मेरी तरह इंडिया से हो तो बिना टाइम बर्बाद किए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करो। नाम है ध्वनि मिसाइल, जो हवा को भी चीर कर निकल जाएगी। ये होगी ब्रह्मोस से भी तेज और ज्यादा दूर मार करने वाली सुपरसोनिक मिसाइल, जिसका पहला परीक्षण 2025 के अंत तक तय है।